ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਧਰ ਪੀਰ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜੇ ਸੂਫੀ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ ਨਾਜ਼ਰੀ ਅੱਜ ਫਿਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਵੀਂ ਕਹਾਣੀ ਤੇ ਨਵੀਂ ਮੰਜ਼ਿਲ ਸ਼ਿਵਪੁਰੀ ਤੋਂ ਹਾਫਸਾ ਮਦ ਰੋਡ ਤੇ ਚੱਲੀਏ ਤੇ ਸੈਂਟਰ ਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਸਬਾ ਜੰਡਿਆਲਾ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਪੀਰ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਜੰਡਿਆਲੇ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਵਾਂ ਮੇਰੇ ਇਸ ਤਰਫ ਪੀਰ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮਜ਼ਾਰ ਹੈ ਤੇ ਪੀਰ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮਗਰਬ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲਹਿੰਦੇ ਪਾਸੇ ਜੰਡਿਆਲਾ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਦੇ ਤਾਰੀਖੀ ਕਸਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੋਲੀ ਹੈ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਬੋਲੀ ਦਾ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਾਈਏ, ਨਾਲ ਤਾਰੀਖੀ ਮਸਜਿਦ ਦਿਖਾਈਏ। ਇਹ ਉਹ ਤਾਰੀਖੀ ਬੋਲੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਸਬਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਜੰਡਿਆਲਾ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ। ਅਤੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤਖਤੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤਿੰਨ, ਉਰਦੂ 'ਚ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅੱਗੇ ਇਹ ਫਾਰਸੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੀ ਬੋਲੀ ਦਾ ਅਗਰ ਫਰੰਟ ਵਿਊ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤਖਤੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਸਨ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਬਰਸਤਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਰਨਰ 'ਤੇ ਖੜੇ ਹੋਈਏ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੁਰਜ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਸਾਈਡਾਂ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਚਲੋ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲੀ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਤਾਰੀਖੀ ਕਸਬਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸੂਬਾ ਕੰਧਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਜਿਹਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿਜਰਤ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਠਹਿਰਿਆ ਅਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਕਬਰ ਨੇ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਜਾਗੀਰ ਅਲਾਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਇਸ ਵਕਤ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਡ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦਰਖਤ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਇਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਜੰਡਿਆਲਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਜਿਸ ਵਕਤ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਆਬਾਦ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜੰਡ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਜੰਡਿਆਲਾ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਆਖਿਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿੱਲਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਕੂੰਵਾਂ ਬਣਾਇਆ, ਖੂਹ ਬਣਾਇਆ, ਯਾਨੀ ਬੋਲੀ ਖੁਦਵਾਈ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਕ ਸਰਾਏ ਵੀ ਬਣਵਾਈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਰਾਹ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਮੁਸਾਫਰ ਇੱਥੇ ਆਰਾਮ ਵੀ ਕਰ ਸਕਣ, ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਘੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵੀ ਪਿਆ ਸਕਣ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਬਣਾਈ। ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਉੱਪਰ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਤਜਾਰਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਤਾਜਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਤਜਾਰਤ ਨੂੰ ਵਧਾ ਸਕਣ। ਬੋਲੀ ਦੀ ਛੱਤ ਦੇ ਅਗਰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਕੂੰਆਂ ਜਿੱਥੇ ਜਾਨਵਰ ਆ ਕੇ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਸਨ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹ ਪੁਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਬੜੇ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਲੋਕ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇਖਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਛੱਤ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਗੰਦ ਸੁੱਟਿਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਇੰਤਹਾਈ ਅਫਸੋਸ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਗਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਚਾਹੇ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮਜ਼ੀਦ ਸਫਾਈ ਵਗੈਰਾ ਕਰਾਸ ਕੇ ਇਸ ਦਾ ਇੱਕ ਮੇਨ ਗੇਟ ਲਗਵਾ ਕੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੂਸਰੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਰੀਖੀ ਮੁਕਾਮਾਤ ਨੂੰ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਹਿਫੂਜ਼ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹਦਾ ਚਾਰਦੁਆਰੀ ਬੜੀ ਕਰਕੇ ਗੇਟ ਲਗਾ ਕੇ ਇਹਦੇ ਟਿਕਟ ਵੀ ਲਗਾ ਦੇਣ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਦੀ ਸਫਾਈ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਵੀ ਹੋ ਸਕੇ, ਨਾਲ ਇਹ ਮਜ਼ੀਦ ਬਰਬਾਦੀ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਕਿ ਇੰਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਇਹਨੇ ਨੇ ਅਕਲਮੰਦ ਮਿਸਤਰੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਲੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ। ਅਤੇ ਵਾਕਈ ਅੱਜ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਹੈ ਬਾਹਰ ਵਾਲਾ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟਰੈਂਸ ਦਾ ਡੂਮ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿੰਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਡਿਉੜੀ ਦਾ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਗੱਲਬਾਤ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਸ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਰ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹਾਫਜ਼ ਖੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋਣਗੇ। ਅਗਰ ਇੱਧਰੋਂ ਇੰਟਰਸ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਿੰਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਹਵਾ ਵੀ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਹਿੱਸਾ ਇਹਦੀ ਰਾਹਦਾਰੀ ਦਾ, ਬਾਰਾਂ ਦਰੀ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ।
ते बौली भी किया जा सकता। इस बौली के उपरले पोर्शन च चारों साइडां ते इस तरह बुरजियां बनियां ने, उन्हां दे नाल जिहड़ा ना और डूम बने हुए ने वो बाद च तुहानू दिखाने। पहले साइड का नीचे वाला हिस्सा तुहानू दिखा दी उधर डूम ते यह जिहड़ियां ने इन्होंने डाटा लगा के इन्होंने जनाब देखो कितना खूबसूरत डिजाइनिंग की हुई। तो यह जिहड़े ना यह किंगरे कमाल है, इटां दे किंगरे बना के जिहड़ा ना इन्हू होर ही खूबसूरत करा दे बना दिता। देखो किन्ने सौ साल गुजरन के बावजूद ये हजे तक यदि खूबसूरती बरकरार है। इधरों सामने जड़ा ना यह देखो ना ये फिर अगे मेन जी है, फिर इधर अगली साइड से यह सेंटर का जड़ा ना वो हिस्सा आ जाता इस बौली का। तो यह देखो ना कि खूबसूरत एक डूम बनाया है चारों साइडों तो जरा एक रत्ती बराबर भी सेंटीमीटर भी जड़ा ना वह नहीं फर्क महसूस हो रहा वो गुलाई दे खूबसूरती दे। इस तरह डाट के नाल जड़ा है इनू बनाया गया तो नाल ही जड़ा ना यदि वो डिजाइनिंग की गई है। डिजाइनिंग इस हद तक की गई है कि आने वाले लोगों के दिल जड़े ने वो खिंचे जान। फिर इत्थे खड़े हुई है तो इस तरह जिस तरह इस साइड पर डिजाइनिंग बनी हुई है एवल डिजाइनिंग बनी है तो इस तरह ही इस साइड पर भी ये जड़ा वो नक्शा बनया हुआ है। ये चारों साइडों पर इस तरह जड़ा ना ये बरामदे बने ने ताकि जड़ा ना वो लोग आराम भी कर सकन। दो ये फ्रंट पर बुरजियां बनी हुई ने एक इधरली साइड पर और एक उधर सामने। इस साइड तो इन्होंने प्लस्तर कर दी है लेकिन बाकी साइडा जी प्लस्तर नहीं की हुई। प्लस्तर ना भी होने के बावजूद ये खूबसूरत नज़र आ रही है। इसकी खूबसूरती जी है वो इन्ने साल गुजरन के बावजूद हजे तक जी है वो बरकरार है। अगर उपरों बौली का जायजा लिया जाए तो इस तरह नज़र आती है। सूरज भी डूब हो रहा है, मगरब का वक्त हो रहा है तो हूँ अंधेरा होने तो पहले पहले मैं तुम्हें जो उपर वाला हिस्सा दिखाना नाल ही कब्रस्तान है। अल्लाह पाक के कब्रस्तान के अंदर जितने भी मुसलमान नेकां दे दर्जात बुलंद फरमा ते गुनाहगारां दी बख्शिश फरमा। लो हुण उपर चलने स्टेयर उपर जाने वास्ते बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। यह सामने कब्रस्तान है, यदि परली साइड से आबादी है, यह नाल ही सीढ़ियां ने ते वो सामने जिथे गुंबद जिहा बनया वो इहदी मेन इंट्रेस है। तो इधरली साइड से भी एक छोटा उसी तरह का डूम बनया है, डिजाइनिंग खूबसूरत। और फिर इधरली साइड तो अगर जायजा लिता जाए तो वो सामने पीर वारशाह का मज़ार है। यह वाली सेंटर के जड़ा बड़ा डूम है और यदि डिजाइनिंग भी हजे तक इन्ना पीरियड गुजरने के बावजूद यदि फर्क डिजाइनिंग फर्क नहीं आया, खूबसूरती फर्क नहीं आया। हाल पता कलर उतर गए ने, एक कलर नज़र आ रहा है। इसलिए अगर डिजाइन देखो पीला तो हल्का सुरख, हल्का सुरख और पीला नज़र आ रहा। बाकी चूना भी उसी वक्त आया, उस तो बाद चूना भी नहीं आया तो ना ही इस उपर जोड़ा है उसकी कलर की जी है ना वो मैचिंग करके दोबारा बहाल किया गया। खूबसूरत मजबूत तौर पर जी है ना बोली बहुत ही अच्छी। मुमकिन है हुक्मरान हुए ने मूलिया दौर से वो इतने आकर स्टे करते हो तो इतने आराम फरमाते हो। ये सेंटर से बड़ा डूम है तो चारों साइडों तो छोटे बुरज छोटिया जड़े ने डूम बनाए गए हैं। एक है इस तरह यह सेंटर से बड़ा है, परली साइड तो छोटा, फिर एक है कारनर ते और एक है फिर कारनर ते। ते ऐ वाली मस्जिद भी खूबसूरत हजे तक माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नज़ारा दी। ए वांदा दरख्त है, ये वांदे दरख्त की उम्र भी बहुत ज़्यादा होंगी है। दोस्त ने फैसलाबाद तो आए ने इतने पीर वारशाह के मज़ार से इतने मुलाकात हुई तो मैं कह के चलो तुहानू भी जरा थोड़ा जिहा अपने जिहड़े साबका हिस्टोरिकल प्लेसिस ने वो दिखा दिए।
वो अंदर का व्यू दिखाने अंधेरा हो चुका है, मगरब का टाइम हो गया। तो यह जी हजे तक जोड़े ना वो लोकेशन दरवाजे जोड़े ना डिजाइनिंग उस तरह की खूबसूरत डिजाइनिंग। यह मेन दरवाजा साइड साइड के दो ताके छोटे ने, तो यह सेंटर च बड़ा है। कोई जोड़ा ना वो सरिया नहीं इस्तेमाल किया गया, मिट्टी ने अपना सीमेंट नहीं इस्तेमाल किया गया। यह सारी चौड़ी बनाई गई ये जेस। हाँ जी, ये गालबन तीन दो सफा की मस्जिद है, दो या तीन सफा की मस्जिद है। तो इधरली साइड तो इस तरह यह छोटा दरवाजा है, फिर इधरों भी यह राहदारी बनाई हुई है और सामने भी रोशनी और हवा वास्ते। यह बाद मेरा ख्याल यह किया गया वाली डिजाइनिंग जी है, ये शायद पहले की हो गए यह बाद की है। तुहाडा नाम मुनीब है, तुहाडा नाम की है? ज़ाहर। तुसी भी फैसलाबाद तो आए? हाँ जी। फैसलाबाद शहर तो या किसी पिंड तो आए? 204 चक पिंड। 204 चक कनार रोड। अच्छा, कनार रोड से। उहदे नाल कि पिंड ने? गाटाला, मानाला, 208 चक, 209 चक, ढुडिया वाला, मदीना टाउन। अच्छा, ये जो तुहाडा पिंड सी हिंदुआं सिखां दा सी या हिंदुआं सिखां दे दौर दा सी? अच्छा अच्छा अच्छा। मैं भी ज्यादा जी वीडियो इस तरह तारीखी मुकाम दी हिंदुआ सिखा दे जड़े ना मगरब साइड है, महराब वाली जगह वाली जी दूसरी जगह है। इस तरह ही ए जी है बौली साहब है, उधरों की रस्ता उपर छती हुई है, ए हाथ है वाला मस्जिद आता। तो अगर इधर देखा जाए तो नाल ही इधर पीर वारिश शाह का मज़ार, जेड़े सूफी पंजाबी शायर ने ते बड़ी मरूफ त शख्सियत ने जिन्होंने किताब लिखी हीर रांझा। ज़ाहद भाई की काम करते हो तुसी? मैं प्रॉपर्टी डीलर है। प्रॉपर्टी डीलर है जी। ते ताड़ा पिंड केड़ा है? 204 चक। ए बावें वाला 204 चक रेबे बावें वाला 204 चक रेबे बावें वाला। उत्थे बड़े सरदार उठ के गए ने चढ़दे पंजाब वाले। अच्छा, तुहाडा नाम मुनीब? अच्छा, तुसी भी उसे चक दे 204 दे? इको पिंड दे इको। तुसी तुहाडा नाम की है? अली रजा। तुसी भी उसे चक दे? अज 12 बजे आए, रात इत्थे रहोगे, हीर सुनोगे, हीर नू सुन के ते हीर नू मिल के जाओगे कि हीर नू मिलन तो बगैर चल जाओगे? हीर नू मिल के जाओगे ते ओ हीर ते झंग च तुहाडे तो परा जिहड़ी आ दबी होई है आ जाएगी। अच्छा, चलो वधिया है जी। लो जी, है ना दोस्तों का भी बड़ा शुक्रिया, इन्होंने टाइम दिता तो इन्होंने वास्ते भी जोड़ा ना तुम अपने कमेंट्स दे दिया जे। तो बड़ी दूरों आए ने हीर सुनने वास्ते, हीर तो नहीं आएगी लेकिन वह कलाम बाबे वारिश उन्होंने लिखे है ये सुनने वास्ते आए हैं। उम्मीद है साड़ी वीडियो तुम पसंद आई होगी, तो साढ़े चैनल सबसक्राइब कर दौ, बैल आइकन प्रेस कर दौ। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के नाल।